A very good morning to all of you. Welcome you all to class 11 economics. So as you know that from the previous few classes we are continuously studying the chapter that is introduction of the microeconomics. So we have discussed about the what is the meaning of the economy, meaning of the economics, meaning of scarcity, what are the economic problem and what are the different causes of the economic problem. As well as we have started the topic that is central problem of an economy. Okay, so in the last class we have discussed. So in today's class again we are going to recapitulate all the topics, all the problem of an economy, and after that we will discuss the another topic of this chapter. So let's get started. Okay, so first of all recapitulate the topic that is central problem of an economy. So it is basically related to the allocation of the resources, as we have discussed in the last class, allocation of resources. So what are the three basic central problem of an economy is, that is what to produce, ki economy mein kaun si commodity produce ki jaye, what to produce, how to produce, and for whom to produce. ठीक है, what to produce, how to produce, and for whom to produce. So central problem of an economy is related to the central problem means there are different economic activities has been done in any economy, that is production, consumption, investment, or the capital formation. But as we know that there are several limitation which is printed, which is captured, or which is have some in the front of the basically the consumers. Okay, बहुत सारी ऐसी problems हैं जो किसी भी consumer के सामने present की जाती हैं, capture की जाती हैं. That is the scarce resources. उसके पास क्या है, resources are very scarce. So in that case any consumer or the producer have to make some choice. उन्हें क्या करना पड़ता है, कुछ चॉइस को मेक करना पड़ता है, बनाना पड़ता है कि अब उनमें से वो किसको क्या करेगा, अडॉप्ट करेगा. तो उसके लिए द प्रॉब्लम इज बेसिकली रिलेटेड टू द एलोकेशन ऑफ द रिसोर्सेज, कि प्रॉपरली रिसोर्सेज को क्या करना है, एलोकेट करना है. ठीक है, अब एलोकेशन ऑफ द रिसोर्सेज में बेसिकली क्या प्रॉब्लम आती है, दैट इज व्हाट टू प्रोड्यूस, how to produce, and for whom to produce. So what to produce is problem of related to the allocation of the resources, how to produce related to the problem of the selecting the techniques, and the for whom to produce is problem of the distribution of the national income. Economy ki ye sabse badi problem hoti hai ki wo kya produce kare. Theek hai, इधर दे प्रोड्यूस द कंज्यूमर गुड्स और द कैपिटल गुड्स. या तो जो भी प्रोड्यूसर हैं वो या तो कंज्यूमर गुड्स लाइक वॉट एवर वी ईट, वॉट एवर वी कंज्यूम, लाइक ब्रेड, बटर, शुगर, मिल्क. सो दीज ऑल आर द कंज्यूमर गुड्स. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द कैपिटल गुड्स, तो कैपिटल गुड्स क्या होते हैं, दोज गुड्स विच इज यूज बाय द प्रोड्यूसर फॉर द फर्दर प्रोडक्शन. ठीक है, फर्दर प्रोडक्शन में जो भी सारे गुड्स यूज होते हैं, जैसे मशीनरी हो गई, इक्विपमेंट हो गए, रॉ मटेरियल्स हो गए, ये सारे क्या हो जाते हैं आपके, कैपिटल गुड्स. तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम किसी भी इकॉनमी में ये आती है कि क्या हमें प्रोड्यूस करना है, हमें कौन से टाइप के गुड्स को प्रोड्यूस करना है और कितनी क्वांटिटी में प्रोड्यूस करना है. ठीक है, सेकेंड होता है दैट इज व्हाट टू प्रोड्यूस. व्हाट टू प्रोड्यूस में जब हम लोग बात करते हैं, दैट मीन्स कि हाउ टू प्रोड्यूस में जब हम लोग बात करते हैं, हाउ टू प्रोड्यूस मतलब कैसे हम लोग कॉमोडिटी को क्या करें, प्रोड्यूस करें, मतलब वेदर
whether we incur the, whether we use the labor intensive technology or the capital intensive technology. Labor intensive technology means हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, लेबर्स को यूज़ करें एंड लेस ऑफ द कैपिटल. और कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी मतलब हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल मतलब मशीन्स को यूज़ करें और लेस ऑफ द लेबर्स. ठीक है, तो ये भी किसी भी इकॉनमी में बहुत बिगेस्ट प्रॉब्लम है कि वो किस टाइप की टेक्नोलॉजीज़ को और लेबर को यूज़ करें. अगर वो लेबर को यूज़ करती है ज़्यादा से ज़्यादा तो जो भी प्रॉब्लम है, किसकी प्रॉब्लम, बेसिकली द प्रॉब्लम ऑफ द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की. एम्प्लॉयमेंट है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा. अगर वो कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज़ का ज़्यादा यूज़ करेगी तो उससे क्या होगा कि लेबर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ होंगी तो प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा. कैपिटल अगर यूज़ करेंगे, जो भी डिफरेंट मशीन्स यूज़ करेंगे तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, बट कहीं ना कहीं इससे अनएम्प्लॉयमेंट रेज होगा. सो ये सारी प्रॉब्लम क्या है, किसी भी बेसिकली दी प्रॉब्लम किसके सामने आती हैं, किसी भी प्रोड्यूसर के सामने. नेक्स्ट आता है दैट इज फॉर होम टू प्रोड्यूस, कि उन्हें किसके लिए प्रोड्यूस करना है, वेदर दे विल. ये बेसिकली किससे रिलेटेड होता है, ये रिलेटेड होता है प्रॉब्लम ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द नेशनल इनकम. वो नेशनल इनकम मतलब जो भी वो डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को हायर कर रही है, लाइक लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर्स, जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को हायर कर रही है, तो वो क्या है कि उनको कैसे उनकी इनकम को डिस्ट्रीब्यूट करेगी. जैसे लैंड हायर करी तो उसको रेंट देना पड़ेगा, लेबर हायर करी तो उसको वेजेस देना पड़ेगा, कैपिटल है तो उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, एंटरप्रेन्योर्स को उनको क्या देना पड़ेगा, प्रॉफिट देना पड़ेगा. तो कैसे वो जो मनी है वो डिस्ट्रीब्यूट हो डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में. सो दिस इज द बेसिक द सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ एन इकॉनमी. किसी भी इकॉनमी की ये क्या होती है, सेंट्रल प्रॉब्लम होती है. So, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है जो हम लोग पढ़ेंगे, ये सारा सेंट्रल प्रॉब्लम है ऑफ एन इकॉनमी में, कि इकॉनमी में क्या प्रॉब्लम फेस होती है. नेक्स्ट जो कंसेप्ट हम लोग पढ़ेंगे, द कंसेप्ट ऑफ द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. ठीक है, जो कंसेप्ट है दैट इज द कंसेप्ट ऑफ द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होता है. ठीक है, so the opportunity cost is the defined as the value of the factor in the next best alternative. Opportunity cost, ठीक है, opportunity cost मतलब in this cost कोई भी क्या होता है वो next best alternative को पूछता है. मतलब अगर उसके पास दो option है, वन और टू, तो वो किसको सर्च करेगा, वो अपने बेस्ट ऑल्टरनेटिव को देखेगा. ठीक है, तो यही कह रहा है कि द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज द डिफाइंड एज द वैल्यू ऑफ अ फैक्टर इन इट्स नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव यूज, और इट इज द कॉस्ट ऑफ द फॉरगॉन ऑल्टरनेटिव, और इट इज द वैल्यू ऑफ द नेक्स्ट बेस्ट यूज टू विच द रिसोर्सेज कुड बी पुट. ठीक है, अब जैसे किसी भी इंडिविजुअल के सामने बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं, ऑप्शंस हैं उसके पास, तो वो किसको सबसे पहले प्रेफर करेगा, वो इसको देखेगा बेस्ट ऑल्टरनेटिव का. फोर ऑप्शंस हैं उसके पास अगर, तो वो किसको सबसे पहले सर्च करेगा, दैट हैव द बेस्ट ऑल्टरनेटिव. जो उसके पास फोर ऑप्शंस है, अगर कोई भी इंडिविजुअल के पास कोई भी जॉब है जहाँ पे उसको 50,000, 60,000, 70,000 और 80,000, तो वो किसको प्रेफर करेगा सबसे पहले, जहाँ पे उसको इनकम के साथ ही साथ प्रॉपर एक एनवायरमेंट भी अच्छा मिल रहा हो, हेल्दी एनवायरमेंट हो, लेस ऑफ द कॉम्पिटिशन हो, ये सारी चीज़ों को वो देखता है और अपने अपने हिसाब से बेस्ट ऑल्टरनेटिव को क्या करता है, वो सर्च करता है. ठीक है, सो इसमें दे रहा है कि इट इज़ डिफाइंड एज द वैल्यू ऑफ द बेनिफिट दैट इज सेक्रीफाइज बाय द चूजिंग एन ऑल्टरनेटिव. ऑल्टरनेटिव चूज करके, सो वी कैन ऑल्सो से दैट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ एनी कमोडिटी इज द अमाउंट ऑफ अदर गुड्स विच हैज़ बीन गिवन अप इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस दैट कमोडिटी. ठीक है, सो इट इज ऑल्सो नोन एज अपॉर्चुनिटी लॉस्ट, ट्रांसफर अर्निंग ऑफ अ फैक्टर, अ पर्सन इज वर्किंग इन अ कॉलेज. देखिए एक एग्जाम्पल दे रहा है यहाँ पे, कि अ पर्सन इज वर्किंग इन अ कॉलेज ए. ठीक है, एक पर्सन है वो कॉलेज ए में वर्क कर रहा है, जहाँ पे उसकी सैलरी क्या है, रुपीज 70,000 पर मंथ है. ठीक है, फिर कह रहा है ही हैज टू ऑप्शंस टू वर्क, उसके पास अब दो ऑप्शंस आ रहे हैं.
टू वर्क इन अ कॉलेज सी, अब उसके पास ऑप्शंस, दो ऑप्शन क्या आ रहे हैं कि वो कॉलेज सी में काम करे जहां पे उसको 65,000 मिलेगा पर मंथ, और एक कॉलेज डी है जहां पे उसको रुपीज 62,000 मिलेगा पर मंथ. तो इन द केस अपॉर्चुनिटी ऑफ कॉस्ट ऑफ द वर्किंग इन कॉलेज ए इज रुपीज 65,000, कि इन केस अगर क्या हो जाता है कि जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वर्किंग इन कॉलेज ए का इज 65,000, द सैलरी ही वुड गेट इन कॉलेज सी. सो बिकॉज इट इज द वैल्यू ऑफ द नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव बिटवीन कॉलेज सी एंड द कॉलेज डी. ठीक है, तो उसके लिए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इसमें कौन सा होगा, टू वर्क इन द कॉलेज ए, बिकॉज इसके पास ये तीन ऑप्शन है और बेस्ट ऑल्टरनेटिव इसमें वो क्या देखेगा, जहां पे उसको सैलरी सबसे ज्यादा मिल रही है, और सैलरी सबसे ज्यादा उसको कहां पे मिल रही है, कॉलेज ए में. ठीक है, तो इसी को बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. फिर कह रहा है कि एक अनदर एग्जांपल इज गिवन हियर. देखिए बेसिकली जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का जो कंसेप्ट आता है वो क्यों आता है, बिकॉज हमारे यहाँ जो रिसोर्सेज हैं दैट रिसोर्सेज आर दी लिमिटेड एंड द ह्यूमन बॉन्ड्स आर दी अनलिमिटेड. रिसोर्सेज क्या है जो हमारे यहाँ है वो लिमिटेड हैं. सो इट इज बिकॉज आर रिसोर्सेज आर लिमिटेड वी आर ऑलवेज मेकिंग चॉइस फ्रॉम दी अवेलेबल ऑल्टरनेटिव. जैसे हमने एग्जाम्पल देखा था ना कल क्लास में, देखा था हम लोगों ने कि अगर हमारे पास क्या है कि 10 रुपीज हैं, 10 रुपीज इज आर रिसोर्सेज, हमारा 10 रुपीज क्या है वो एक रिसोर्सेज है. अब उस 10 रुपीज में हमें पता है रिसोर्सेज आर दी लिमिटेड, रिसोर्स हमारे लिमिटेड है, बट आर बॉन्ड्स आर दी अनलिमिटेड, हमारी बॉन्ड्स क्या है वो अनलिमिटेड है. तो अब हमें उसमें से या तो पेन परचेज करना है, या तो पेंसिल परचेज करना है, और वी हैव टू परचेज दी चॉकलेट. सो व्हाट वी हैव प्रेफर, यहाँ पे डिपेंड करता है कि बेस्ट ऑल्टरनेटिव उस केस में हमें सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट किसकी है. इन केस अगर हमारा एग्जाम है तो हम व्हाट वी विल प्रेफर, वी प्रेफर दी पेन, हम प्रेफर करेंगे पेन. अगर हमारे पास रिसोर्सेज अनलिमिटेड होता तो हम वो सारे हमारे पास 100 रुपीज़ हैं तो हम चॉकलेट भी परचेज कर लेते, पेन भी परचेज कर लेते, पेंसिल भी परचेज कर लेते, और भी अलग अलग स्टफ्स परचेज कर सकते. बट यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है डैट दी रिसोर्सेज आर दी लिमिटेड. तो जब रिसोर्सेज हमारे पास लिमिटेड होंगे तो हम हमेशा बेस्ट ऑल्टरनेटिव पे जाएंगे, वो ऑल्टरनेटिव जो हमें क्या करे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन दे एज अ कंज्यूमर, और प्रोड्यूसर को क्या दे वो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट दे. ठीक है, सो दस द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ यूजिंग अ रिसोर्सेज इज डिफाइंड एज द वैल्यू ऑफ द नेक्स्ट बेस्ट यूज टू विच दैट रिसोर्सेज कैन बी पुट, कि जो भी रिसोर्सेज हैं उनमें से हमें बेस्ट जो है वो चूज करना है, क्योंकि हमारे पास हम लोगों ने पहले ही पढ़ा है कि रिसोर्सेज आर दी लिमिटेड एंड दी आर वॉन्ट्स आर दी अनलिमिटेड. मैंने एग्जाम्पल भी दिया था कि अगर हम लोग पिज्ज़ा खाते हैं तो वी ऑल्सो डिमांड कि हाँ बर्गर भी मिल जाए, हमें चॉकलेट भी मिल जाए, हमें आइसक्रीम भी मिल जाए, हमारी डिमांड कभी ख़त्म नहीं होती. बट जब हम लोग अपने पॉकेट में देखते हैं तो वी हैव ओनली 300 रुपीज़, सो वी कैन ओनली परचेज दी पिज्ज़ा. सो यहाँ पे क्या हो गया, रिसोर्स हमारे पास लिमिट है बट हमारी बॉन्ड्स क्या हैं अनलिमिटेड है. तो अनलिमिटेड बॉन्ड्स को हमें रिसोर्सेज जो लिमिटेड हैं उन्हीं तक हमें कन्फाइंड करना है, और बेसिक जो भी हमारी नीड्स है उसको फुलफिल करना है. तो इसीलिए ये जो टर्म है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट वो यूज होता है, इट इज़ द वैल्यू ऑफ द नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव. जो भी बेस्ट ऑल्टरनेटिव है हम क्या करेंगे उसको प्रेफर करेंगे. सो दिस इज द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. नेक्स्ट जो टॉपिक है दैट इज मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. अब हमारे पास ये ऑप्शन आएगा मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में कि हमारे पास 10 रुपीज है, 10 रुपीज़ है, सॉरी अभी वी कैन इंक्रीज द वैल्यू. अगर हम लोग 100 रुपीज़ ले लेते हैं तो प्रोड्यूसर को क्या करना है, अभी तक प्रोड्यूसर क्या कर रहा था, ओनली वीट को ही प्रोड्यूस कर रहा था, समझिएगा उसको. अगर अभी तक प्रोड्यूसर क्या कर रहा था, बस वीट को ही प्रोड्यूस कर रहा था. बट अब प्रोड्यूसर चाह रहा है कि वो वीट के साथ ही साथ राइस को भी प्रोड्यूस करे, है ना, वो वीट तो प्रोड्यूस कर ही रहा था, अब वो चाह रहा है कि वो राइस को भी प्रोड्यूस करे. बट यहाँ पे एक चीज लिमिटेड है दैट इज 100 रुपीज़, उसी 100 रुपीज़ में उसको दोनों को करना है. तो अब
कुछ यूनिट वीट की उसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और तब जाके वो राइस को प्रोडक्शन इंक्रीज कर पाएगा। अगर यहाँ पे उसके पास जो भी रिसोर्सेज हैं वो अनलिमिटेड हो गए, यहाँ पे कोई बात ही नहीं होती है कि उसके पास बस 100 रुपीज़ है, उसी 100 रुपीज़ को इन्वेस्ट करना है, उसके पास अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ मनी है, तो उसका चाहे जितना मन करे वीट प्रोड्यूस करे, उसका चाहे जितना मन करे राइस प्रोड्यूस करे। बट यहाँ पे ऑलरेडी एक लिमिटेशन दे दी गई है दैट रिसोर्सेज आर लिमिटेड, ही हैज ओनली 100 रुपीज, उसी 100 रुपीज में ही उसको दोनों को क्या करना है, प्रोड्यूस करना है। तो अगर वो वीट, पहले वो वीट प्रोड्यूस कर रहा था, अब वो चाह रहा है कि अपने प्रोडक्शन को एक्सपैंड करे, तो अब वो राइस को भी प्रोड्यूस करना चाह रहा है। अब जो 100 पूरा ये 100 रुपीज वीट पे पूरा एक्सपेंडिचर कर दे रहा था, अब क्या करेगा, इस वीट की कुछ यूनिट को वो कम प्रोड्यूस करेगा और जो भी रिसोर्सेज बचे वो राइस पे शिफ्ट कर देगा। तो वीट की कुछ यूनिट सेक्रीफाइस करने पे कितना ज्यादा राइस में इंक्रीज किया है, दैट इज कॉल्ड द मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। फिर से इसको समझिएगा, आई विल टेल मोर ऑफ द टाइम्स। सिंपल सा मीनिंग है कि अभी हम लोग ने देखा है शुरू से कि रिसोर्सेज आर द लिमिटेड एंड द बॉन्ड्स आर द अनलिमिटेड। अब रिसोर्स हमारे पास लिमिटेड है, ठीक है, और बॉन्ड हमारी अनलिमिटेड है, कंटिन्यूसली वी डिमांड मोर एंड मोर ऑफ द कमोडिटी। सो इज इन दिस केस क्या हो रहा है कि पहले प्रोड्यूसर, ये सारे चीज हम लोग कंसेप्ट प्रोड्यूसर्स के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं कि प्रोड्यूसर क्या है, कि अभी तक बस वीट को प्रोड्यूस कर रहा था, वीट को प्रोड्यूस कर रहा था एंड उसके पास बस ये 100 रुपीज थे। अभी हम लोग एक छोटे से वैल्यू को ही ले रहे हैं, आप उसके ज़्यादा वैल्यू को भी ले सकते हैं, छोटी सी वैल्यू को भी ले रहे हैं जिससे इजली ये चीज़ समझ में आ सके। तो 100 रुपीज़ ही उसके पास है, अभी तक वो बस वीट को ही प्रोड्यूस कर रहा था। तो जो भी इसके लिए उसको लैंड चाहिए थी, लैंड पर रेंट दे रहा था, जो भी सीड्स हो गए, जो भी फर्टिलाइजर्स हो गए, वो बस वीट पे ही पूरा स्पेंड कर रहा था और किसी पे वो नहीं कर रहा था। बट उसको लग रहा है कि नहीं, वीट के साथ ही साथ अब जो राइस है उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा इंक्रीज होती जा रही है, मतलब इकोनॉमी में लोग अब वीट की जगह पे राइस का ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं। तो वो क्या करेगा, वो उसी 100 रुपीज़ से ही, उसी रिसोर्सेज से ही एक्सपेक्ट करेगा कि वो कुछ और को भी क्या करे, प्रोड्यूस करे। तो अब इसी 100 रुपीज़ में जो वीट पे ये पूरा 100 रुपीज़ एक्सपैंड कर दे रहा था, पूरा एक्सपेंडिचर 100 रुपीज़ वीट पे कर दे रहा था, अब वो कहेगा कि नहीं, हमें अब राइस भी प्रोड्यूस करना है। तो उसकी कुछ यूनिट जो प्रोडक्शन है, जो केजी में वो प्रोड्यूस कर रहा है, उसकी कुछ यूनिट को सेक्रीफाइस कर देते हैं और हम लोग राइस का भी प्रोड्यूस करते हैं। तो अब कुछ रॉ मटेरियल्स जो भी हो गए आपके वीट, जो भी लैंड हो गया या जो भी सीड्स हो गए या फर्टिलाइजर्स हो गया, वो क्या करेगा, राइस पे भी स्पेंड करेगा। तो सिंपल सा यही होता है इसका फॉर्मूला, डेल्टा वाई, डेल्टा शोज द चेंज कि कितनी यूनिट उसने इस कमोडिटी की सेक्रीफाइस की सो दैट ही गेट दिस राइस। यही होता है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, मतलब कि वीट की कितनी यूनिट को उसने सेक्रीफाइस की जैसे वो राइस को क्या कर पा रहा है, प्रोड्यूस कर पा रहा है। दिस इज कॉल्ड द मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इन सिंपल लैंग्वेज। अब आपको एक टेबल के फॉर्म में भी इसको एक्सप्लेन करते हैं विद द हेल्प ऑफ द डायग्राम। सो इफ द मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, दैट इज एमआरटी, और इसको बोलते हैं इन शॉर्ट एमओसी, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। सो इफ द रिसोर्सेज आर ट्रांसफर फ्रॉम वन यूज टू अदर, जो रिसोर्सेज हैं वो ट्रांसफर हो रहा है एक यूज से अनदर यूज पे, इट इज ऑब्वियस दैट देयर वुड बी लॉस इन प्रोडक्शन ऑफ वन गुड इन ऑर्डर टू इंक्रीज आउटपुट ऑफ द अदर। इसमें कह रहा है कि अब एक जो भी प्रोडक्शन है वन गुड का, वो क्या होगा, सेक्रीफाइस होगा, जैसे हम लोग अनदर गुड की कुछ यूनिट को क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। सो दिस लॉस इज मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जो लॉस हो रहा है उसी को बोलते हैं मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, विच इज टेक्निकली टर्म्ड एज द मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफर
ट्रांसफॉर्मेशन, जिसको टेक्निकली हम लोग क्या बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। मतलब कि प्रोडक्शन ऑफ वन यूनिट इज सेक्रीफाइस टू प्रोड्यूस द अनदर यूनिट ऑफ द अनदर कॉमोडिटी इज कॉल्ड द मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। सो MRT इज द डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ यूनिट गुड सेक्रीफाइस टू द प्रोड्यूस वन मोर यूनिट टू द अदर गुड्स। ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, MRT मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन इज इक्वल टू डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स। डेल्टा क्या यहाँ पे शो करता है, डेट इज चेंज, कि वाई में कितना चेंज होने पे एक्स में कितना चेंज हुआ है। तो डेट मीन्स यूनिट ऑफ वन गुड सेक्रीफाइज्ड, यूनिट ऑफ वन गुड सेक्रीफाइज्ड यूनिट ऑफ अदर गुड गेन, कि कितनी यूनिट हम लोग ने वाई की कितनी यूनिट हम लोग ने सेक्रीफाइस की, जिससे हम लोग एक्स की एक्स्ट्रा यूनिट को क्या कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं। एकदम सिंपल सा, ठीक है। MRT यहाँ पे डेल्टा क्या शो करता है, डेल्टा शोज दी चेंज, कि वाई के कितनी यूनिट हम लोग ने चेंज की, कितना चेंज हुआ, कितना सेक्रीफाइस किया, सो दैट वी कैन प्रोड्यूस दी यूनिट ऑफ वन मोर। यहाँ पे सेक्रीफाइस अगर हम लोग कर रहे हैं वाई, तो आप समझ लो ये क्या है, वीट है, जो हम लोग ने लास्ट अब एग्जाम्पल दिया था, और ये क्या है, दैट इज राइस। ठीक है, सो MRT इज इक्वल टू डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स, यूनिट ऑफ वन गुड सेक्रीफाइस टू द यूनिट ऑफ अदर गुड गेन्ड और द प्रोड्यूस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन वन टेबल लेते हैं, एक टेबल की हेल्प से इसको समझेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। यहां पे लेते हैं कॉम्बिनेशन प्रोडक्शन ऑफ गुड एक्स, यहां पे हमें एक दूसरा एग्जांपल लेना है, ठीक है, वीट एक्स प्रोडक्शन ऑफ गुड वाई दैट इज क्लोथ एंड दी MRT मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। कॉम्बिनेशन हम लोग यहां पे ले लेते हैं, दैट इज ए बी सी डी एंड ई। ठीक है, ये कॉम्बिनेशन ये शो कर रहा है कि कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स। ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ गुड एक्स है यहां पे 0, 1, 2, 3, 4, यह है 100, 90, 70, 40 and 0। ठीक है, ये हम लोग ने एक एग्जाम्पल लिया है, तो अब हम लोग को यहाँ पे MRT निकालना है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, 100 upon 0, 0, 90 upon 1 दैट इज 90, 70 अपॉन यस सॉरी सॉरी ओके यहां पे क्या कह रहा है कि प्रोडक्शन ऑफ दी एक गुड्स क्या है, देखिए प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एक्स क्या है, वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है, और प्रोडक्शन ऑफ दी गुड वाई, जो वाई गुड लिया है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। इंक्रीज कैसे हो रहा है, 0, 1, 2, मतलब अगर कॉम्बिनेशन हम टू गुड्स का लिए हैं तो जो भी गुड एक्स है 0, 1, 2, 3, 4 ये कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है। ये इंक्रीज क्यों हो रहा है, बिकॉज जो भी क्लोथ का प्रोडक्शन है वो हम लोग डिक्रीज कर रहे हैं। ये देखिए ये डिक्रीज कर रहे हैं ना, 100, 90, 70, 40, 0 ये कंटिन्यूअसली हम लोग फॉल कर रहे हैं। क्यों फॉल हो रहा है, जैसे हम लोग वीट की कुछ यूनिट को क्या कर सके, प्रोड्यूस कर सके। ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ गुड वाई क्या बता रहा है, प्रोडक्शन ऑफ गुड वाई मतलब यहाँ पे हम लोगों ने क्लोथ लिया है, क्लोथ यहाँ पे क्या है कि क्लोथ की यूनिट को हम लोग सेक्रीफाइस कर रहे हैं। 100 पहले प्रोड्यूस कर रहे थे जब, तो वीट का 0 हो रहा था, मतलब पूरा जो भी रिसोर्सेस था वो हम सब इस पर इन्वेस्ट कर रहे थे, हम इसका कुछ भी प्रोडक्शन नहीं कर रहे थे। बट अब हम लोगों ने डिसाइड किया, प्रोड्यूसर ने डिसाइड किया, नहीं अब हमें कुछ एक्स्ट्रा और भी कुछ दूसरी यूनिट को प्रोड्यूस करना है, तो वो अब
जो वाई की यूनिट को डिक्रीज करके 90 कर दिया, 90 किया तो ये इधर वीट का प्रोडक्शन इंक्रीज कर दिया, वन कर दिया, बढ़ा दिया। अब फिर वो सोचा कि नहीं अब हमें कुछ और डिक्रीज करना है, तो 70 कर दिया, फिर इधर बढ़ गया, फिर 70 से 40 हो गया, 40 से फिर ये इधर 2 से 3 हो गया। अब एट द एंड क्या हो गया कि वो जो क्लोथ का प्रोडक्शन जीरो करने लगा, मतलब अब वो कुछ नहीं प्रोड्यूस कर रहा और सारे रिसोर्सेज वो वीट पे इन्वेस्ट कर दे रहा है ना। दोनों को प्रोड्यूस कर रहा था, पहले पूरा ही इस पे से लगा रहा था रिसोर्स, अब क्या है वो पूरा इस पे, क्योंकि इस यूनिट को वो सेक्रीफाइस करते करते इस यूनिट को क्या कर पा रहा है, वो प्रोड्यूस कर पा रहा है। यही इसी के जो चेंज है, इसी को बोलते हैं मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। तो हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन कितना ज़्यादा चेंज हुआ है ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये कैलकुलेट करेंगे हम लोग इसमें से ये माइनस करके, क्योंकि यहाँ पे चेंज शो कर रहा है ना, चेंज डेल्टा, डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स, वो क्या शो करता है कि वाई में कितना चेंज हुआ है कि हम लोग ने एक्स में भी चेंज किया है। तो अगर इन दोनों में चेंज देखेंगे तो 90 और 100 में चेंज कितना आ रहा है 10 का, और इन दोनों में चेंज कितना आ रहा है 1 और 0 दैट इज 1, तो 1। नेक्स्ट है 70 और 90 में कितना डिफरेंस आ रहा है दैट इज 20, और 2 और 1 में कितना डिफरेंस आ रहा है माइनस करके 1 दैट इज 20, ठीक है। फिर है ये अगर ये 40 है और ये 70, इन दोनों में कितना चेंज हो रहा है 40 और 70 30 अपॉन 1, इन दोनों में कितना चेंज आया 1 दैट इज 30, फिर 40 अपॉन 1 दैट इज 40। अब ये जो MRT आया है मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, वो क्या बता रहा है, वो सिंपली ये बता रहा है कि y की इतनी यूनिट को हम लोग सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो हम लोग x की 1 यूनिट को प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। y की 10 यूनिट को हम लोग ने सेक्रीफाइस किया तो हम लोग 1 यूनिट किसकी प्रोड्यूस किए x की, y की 20 यूनिट को हम लोग ने सेक्रीफाइस किया तो हम लोग क्या प्रोड्यूस कर पा रहे हैं यहाँ पे x प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, y की हम लोग ने 30 यूनिट को सेक्रीफाइस किया तो हम लोग यहाँ पे प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। तो ये क्या शो कर रहा है कि y मतलब कितना ज़्यादा हमें लॉस हो रहा है, हम कितनी यूनिट को सेक्रीफाइस कर रहे हैं सो दैट वी कैन प्रोड्यूस दी मोर कमोडिटी ऑफ द गुड्स x। यही बताता है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और द मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। अभी देखिए कह रहा है इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस एन एडिशनल यूनिट ऑफ x, एडिशनल यूनिट अगर x की हमें प्रोड्यूस करना है द प्रोड्यूसर हैज टू सेक्रीफाइस सम यूनिट्स ऑफ द y, प्रोड्यूसर को कुछ y की यूनिट को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा क्योंकि वो सेक्रीफाइस नहीं करता अब इफ ही और शी हैज अबंडेंट रिसोर्सेज, अगर उसके पास अबंडेंट रिसोर्सेज होते तो वो दोनों को प्रोडक्शन करता, वो सेक्रीफाइस करता ही नहीं, बट यहाँ पे एक कन्फाइंड है कि इसके पास रिसोर्सेज आर लिमिटेड, इसीलिए वो कुछ इसकी सेक्रीफाइस कर रहा है सो दैट ये इसको वो प्रोड्यूस कर पा रहा है, ठीक है। तो कह रहा है कि इफ ही वॉन्ट्स टू प्रोड्यूस 3 यूनिट ऑफ वीट, अगर उसको 3 यूनिट ऑफ वीट को प्रोड्यूस करना है सो ही विल हैव टू सेक्रीफाइस 30 यूनिट, अगर उसको वो 3 यूनिट यहाँ पे प्रोड्यूस करना है तो उसको 70 माइनस 40 दैट इज 30, तो उसको 30 यूनिट सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है जैसे वो 3 यूनिट x की क्वांटिटी को x की गुड्स को प्रोड्यूस कर पाए, ठीक है। तो यही शो करता है MOC मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट डेल्टा y अपॉन डेल्टा x कि y कमोडिटी के मतलब क्लोथ की कितनी यूनिट को सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है जैसे वो x की गुड्स को क्या कर पाए प्रोड्यूस कर पाए। तो डेल्टा y अगर हम लोग कोई भी एग्जांपल ले लेते हैं इस यूनिट पे 70 माइनस 90 हो गया आपका 90 माइनस 20 और वो क्या करना पड़ा 2, ठीक है। ये क्या शो करता है बेसिकली, यही वो शो करता है कि प्रोडक्शन कितना हुआ है 1 का हुआ है ना दैट इज 20। तो यहाँ पे मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट उसको 20 मिल रही है कि उसने 20 यूनिट वाई की सेक्रीफाइस की तो 1 यूनिट वो गुड्स एक्स की प्रोड्यूस कर पा रहा है, और ये जो 20 है दिस इज दी MRT मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। सो इसको हम लोग एक डायग्राम के भी थ्रू एक्सप्लेन कर
सकते हैं। इधर हम लोग ले लेंगे वीट, इधर हम लोग ले लेंगे क्लोथ, ठीक है। सारी जो भी यूनिट्स है उसको हम लोग पुट कर देंगे, जैसे यहाँ पे 1, 2, 3, 4, फिर यहाँ पे 20, 40, 60, 80 एंड 100, ठीक है। अब इसके बाद जो भी वैल्यूज हैं, प्रोडक्शन ऑफ वीट 0 और वो क्या कर रहा है 100 कर रहा है, ये पॉइंट। फिर 1 और 90, 2 और 70, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू को हमको प्लॉट करना है, 3 और 40 और 4 और 0, सो वी गेट दी 1 कर्व। हमें यहाँ पे क्या है, एक कर्व मिल जाएगा, दैट लाइन इज कॉल्ड दी मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि वो यहाँ पे वो वाई की इतनी यूनिट को क्या कर रहा है, वाई की इतनी यूनिट को सेक्रीफाइस कर रहा है तो उसे वीट की इतनी यूनिट मिल पा रही है। डेल्टा वाई, वाई की अगर इतनी यूनिट को वो सेक्रीफाइस कर रहा है तो उसे एक्स की इतनी यूनिट को पा रहा है, यही बताता है आपका मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यही बताता है कि प्रोड्यूसर को अगर कमोडिटी को प्रोड्यूस करना है तो उसे एक्स्ट्रा कमोडिटी को प्रोड्यूस करना है तो एक कमोडिटी की कितनी यूनिट को सेक्रीफाइस करेगा जिससे वो अनदर कमोडिटी को प्रोड्यूस कर पाए। सो दिस इज ऑल योर मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एंड द मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन।